पूरे गांव में चर्चा है। ऐसा क्या खास है तुम्हारे इस कुबोटा में? सर, ये है कुबोटा का MU5501, दुनिया भर में मशहूर जापानी तकनीक से बना भारत का पहला ऐसा ट्रैक्टर जिसमें है 4 वॉल्व जापानीज टेक्नोलॉजी वाला इंजन जो करे डीजल की खपत कम और दे जबरदस्त ताकत। इसीलिए हर काम में कुबोटा नंबर 1 है। कुबोटा का MU5501, तकनीक जापानी, दिल हिंदुस्तानी। कुबोटा।